नमस्कार साथियों। एक छोटी सी बात आप सभी के साथ शेयर करना चाहता हूँ। ये मैंने कमलेश दीदी के वीडियो में देखा था और मेरे को लगा कि हाँ, ये चीज़ मेरे को ट्राई करना चाहिए। कभी ऐसा केस आ जाए तो ट्राई करेंगे और गुरु जी की कृपा है कि ऐसा चीज़ आ भी गया मेरे पास। एक बच्चा 11 साल का था और डॉक्टर ने उसको डायग्नोस किया कि इनको मस्कुलर डिस्ट्रॉफी है। ये बच्चा खड़ा तो नहीं हो पाएगा और कुछ दिन के बाद हो सकता है इसकी डेथ भी हो जाए। मैंने रिपोर्ट देखी और देखने के बाद उसकी मदर से मैंने ये बात पूछा, क्योंकि मैंने कमलेश दीदी का वो वीडियो देख रखा था। आप सभी को ये वीडियो का लिंक भी मैं भेज दूंगा डिस्क्रिप्शन में। तो कई बार होता है कि कफ एंड कोल्ड के कारण भी बच्चे को ऐसी दिक्कत हो जाती है। क्यों होती है ये नहीं पता। तो मैंने पूछा कि बच्चे को कभी जुकाम वगैरह हुआ था क्या। उन्होंने बताया हाँ, 8-9 महीने पहले इसको बहुत खतरनाक वाला जुकाम हो गया था, नाक बंद हो गया था, आवाज़ ठीक से नहीं आ रही थी। तो जुकाम इन द सेंस इन्फ्लामेशन। अब उसके बाद बच्चे का चलना फिरना बंद हो गया, वो खड़ा भी नहीं हो पाता था। डॉक्टर्स ने कहा कि हाँ, इनको मस्कुलर डिस्ट्रॉफी की प्रॉब्लम है। जब मैंने देखा, मैं उस समय गांव पे था, ये बिहार की बात बता रहा हूँ। तो मैं उस समय गांव पे था और मेरे को लगा कि चलो ठीक है, देखते हैं। जब ये सारी बातें पूछी मैंने तो मेरे को पता चला कि 8-9 महीने पहले जुखाम हुआ था। मैंने एक सिंपल सा काम किया कि उनको एडवांस कोल्ड एंड कफ ट्रीटमेंट दिया। एंड यू कांट बिलीव, जब मैं कमरे में बैठ करके ट्रीटमेंट दे रहा था और वो बच्चा साथ में चलते हुए मेरे साथ बाहर आया, उसकी माँ देख करके शॉक्ड भी हो गई और खुश भी हो गई। चलो अच्छी बात है, खुशी होनी चाहिए। बट मेरे दिमाग में कहीं ना कहीं ये चल रहा था कि मैंने जो 30 मेडुला 6 ADR 6 ADR और उसके बाद एडवांस कफ एंड कोल्ड ट्रीटमेंट दिया और इससे ये ठीक हो गया कैसे। फिर वो गाइटन की बुक, हमारे न्यूरोथेरेपी के लिए गाइटन की जो बुक है वो सबसे बड़ी चीज़ है। तो मैंने उसमें पढ़ना शुरू किया कि कफ एंड कोल्ड होता है तो उसका इफ़ेक्ट कहाँ कहाँ होता है। तो फिर मेरे को एक चीज़ दिखी, ब्लड ब्रेन बैरियर। ये हम सभी न्यूरोथेरेपिस्ट को पता है, ब्लड ब्रेन बैरियर होता है जो दिमाग के अंदर कोई भी बाहर की चीज़ को जाने नहीं देता है। लेकिन ये होता कहाँ है ये हमें नहीं पता। उस बुक से मेरे को पता चला कि यहाँ पे ये जो जहाँ पे हम मेडुला देते हैं ना, यहाँ पे कैरोटिड आर्टरी होती है। कैरोटिड आर्टरी जो मेडुला ऑब्लांगटा में ब्लड के फ्लो को पहुंचाती है। अगर कभी भी हमें जुखाम होता है तो हमारे नाक के ये साइनस वाले पॉइंट में इन्फ्लामेशन आ जाती है और साथ ही साथ कैरोटिड में भी इन्फ्लामेशन आती है। और उस बच्चे के साथ ऐसा ही हुआ था, उसके ये कैरोटिड में इन्फ्लामेशन आ गई थी जिसके कारण मेडुला ऑब्लांगटा तक ब्लड का फ्लो जो है
वो सही से नहीं पहुंच रहा था। और मेडुला ऑब्लांगटा ही ऐसा चीज़ है जो हमारे बॉडी बैलेंस को ठीक रखता है। अब वहाँ तक ब्लड नहीं पहुँच रहा है तो जाहिर सी बात है कि बॉडी बैलेंस सही से नहीं बनेगा, और इसके कारण ही वो बच्चा बेड से खड़ा नहीं हो पा रहा था। हमने सिर्फ और सिर्फ इतना ही काम किया, 30 मेडुला, 6 ADR, 6 ADR और उसके बाद कफ एंड कोल्ड ट्रीटमेंट। और पहले दिन ही उसके अंदर बहुत कमाल की चीज़ें देखने को मिली। अभी पिछले वीडियो में भी मैंने बताया था कि कभी भी किसी पेशेंट को ठीक करने के लिए हमें रोग की गहराई तक पहुंचना आवश्यक है। अब गुरुजी का आशीर्वाद है और क्या बताऊं, मेरी जिद भी है कि मैं सोचता हूं कि भले कोई बंदा ठीक हो या ना हो, लेकिन उसकी गहराई तक पहुंचना है। और गहराई तक मैं पहुंचा और इसी कारण गुरुजी के आशीर्वाद से मैं उस बच्चे को ठीक कर पाया। तो आज का ये वीडियो का मकसद यही है कि जैसे मैंने पहले व्हाट्सएप पे भेजा भी है कई बार कि हमारे यहाँ पे जल्द आराम के सेंटर पे जो भी स्पेशल चाइल्ड हैं, चाहे वो ऑटिज़म के हो, चाहे वो मेंटल रिटार्डेशन का हो, चाहे वो सेरिब्रल पाल्सी का हो, चाहे वो डाउन सिंड्रोम का हो, बच्चों के लिए हम यहाँ पे निःशुल्क थेरेपी करते हैं। तो अगर आप न्यूरोथेरेपिस्ट हो तो आपके पास अगर ऐसे कोई भी बच्चे आते हैं तो एक बार हमारे पास लेकर के आइए, हम उनकी निःशुल्क थेरेपी करेंगे। और अब गुरुजी का आशीर्वाद है कि ठीक करके भेजेंगे। तो उम्मीद करता हूँ आज के इस वीडियो से आपको अच्छी जानकारी मिली होगी, और कुछ भी अगर आपको पूछना है, कुछ जानना है तो आप कमेंट में ज़रूर लिख करके भेजें। धन्यवाद।